बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं ताहिर रशीद TR व्लॉग्स ऑफिशियल से। अच्छा दोस्तों, मैं आज आपको बताना चाहता क्या है कि ब्रीडिंग बॉक्स तो लग गए। देखिए, इंस्टॉल हो जाए, जब आप इंस्टॉल करेंगे तो उसके बाद आपके जो बर्ड्स हैं वो आपके ब्रीडिंग बॉक्स में जाना शुरू कर देंगे, क्रॉसिंग शुरू कर देंगे और एग्स भी ले करेंगे, और अल्लाह ने चाहा तो एग्स फर्टाइल भी होंगे और बच्चे भी आएंगे। मगर आपने जब भी ब्रीडिंग बॉक्स को चेक करना है तो उसको नॉट करना है। जब भी फीमेल या मेल अंदर होगा या बच्चे बड़े होंगे वो अंदर होंगे तो आपने ऐसे नॉट करना है। इसका फायदा क्या होगा, नॉट करेंगे आपके बर्ड केज के अंदर चले जाएंगे, इस तरह केज में चले जाएंगे। उसके बाद आपने ब्रीडिंग बॉक्स को यहाँ से खोल के चेक करना आया उसमें एग्स हैं, बच्चे हैं, कुछ भी है। वो अगर आप एकदम खोलेंगे तो उसका नुकसान ये भी होता है कि कई बार बर्ड उड़ के बाहर निकल जाता है या बर्ड बच्चों को मसल देता है। तो इन चीजों का ख्याल रखेंगे तो इंशाल्लाह आपको ब्रीडिंग के बहुत